بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. اب میں دعوت دیتی ہوں ڈاکٹر کرن سرفراز کو. شی از اے جنرل سرجن اینڈ شی ورکس دیئر ان لاہور. میم پلیز آپ تشریف لائیں اور ہمارے ساتھ سیرت النبی کانفرنس میں اپنے خیالات کا اظہار کریں. یہ پہلے بھی ہمارے پاس آئی تھی فیبرری میں اور ہم سب کی طرف سے ان کو بہت سارا پیار ملا تھا اور اب ہم بہت ویٹ کر رہے تھے کہ آپ یہاں پر آئیں اور ہمیں پھر سے وہی السلام علیکم. پہلے تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگ یہاں بیٹھیں اور اس عظیم ایک ہستی کی سیرت پہ ہم ابھی بات کرنے لگے. میں ایک ڈاکٹر ہوں اور میرا خیال ہے 95 میں میں نائنتھ کلاس میں جب گئی تھی تو لاسٹ ٹائم میری کلاس ٹیچر نے مجھے کہا تھا کہ آپ نے کچھ باتیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کہنی ہیں. اس کے بعد کبھی پبلک فورم میں اس طرح مجھے بات کرنے کا موقع نہیں ملا. ہم ان کا ذکر کرنے لگے ہیں جن کا ذکر اللہ تعالیٰ نے بلند کیا ہے, جن کا ذکر اللہ تعالیٰ کرتے ہیں, جن کی تعریف اللہ کرتے ہیں. چھوٹا ہوں اور بڑی بات تو میرے سے اگر کوئی غلطی کوتاہی ہو جائے تو مجھے معاف کر دیجیے گا. سلام اور درود ان پر جنہوں نے ہمیں ایمان دیا, قرآن دیا اور رحمان دیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس اللہ کی پہچان دی جو اس سے پہلے کسی نبی نے نہیں بتایا. بتاتے سب اللہ کا ہی تھے, واحد اللہ, ایک اللہ, لیکن سرکار دو عالم ہمیں انٹروڈکشن دیتے ہیں نبوت کے فوراً بعد کہ میرا اللہ رحمان ہے. کب دیتے ہیں؟ جب وہ لوگ جو ان کی بات کا یقین نہیں کر رہے, حالانکہ پہلے مان رہے ہیں کہ وہ صادق ہیں اور امین ہیں اور جھوٹ نہیں بول سکتے, جیسے وہ کہتے ہیں وہ ویسے ہی ہوگا, اس کے باوجود ان کے اوپر اتنے ظلم کرتے ہیں کہ وہ سجدے میں ہوتے ہیں تو ان کے اوپر اوجھی پھینک دیتے ہیں, ان کو اٹھا کے لے جاتے ہیں, ان کو باندھ دیتے ہیں, ان پہ پتھر برساتے ہیں, ان کی جوتی چھین لیتے ہیں, پھر بچوں کو کہا جاتا ہے ان کو مارو, ان کو مارو جو سب کو یہ تلقین کرتے ہیں کہ ہر چھوٹا اپنے بڑے کو سلام کرے, لیکن جب وہ بچوں کے پاس سے گزرتے تھے تو ان کو السلام علیکم کہتے تھے. ان کو تمام لوگ یہ بچوں کو ان کے خلاف اکساتے تھے کہ ان کو پتھر مارو, اور وہ آگے سے دعا دیتے تھے. ایک دفعہ کہیں ان کو اس بات پہ برہمی ہو گئی اور انہوں نے کہہ دیا کہ اللہ تعالیٰ ان کو غرق کر دے, تو اللہ تعالیٰ نے آگے سے جواب دیا کہ ان کے لیے دعا کریں. اس کے بعد سے انہوں نے دعا ہی کی اور آج تک ان کی دعا ہی چل رہی ہے کہ ہم لوگ نیست و نابود نہیں ہوئے. بچپن میں ہم سب نے یہ باتیں سنی ہیں, پڑھی ہیں, امتحان دیے ہیں اور اسلامیات کے وہ سارے امتحان پاس بھی کیے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی بڑے ہوتے ہوئے ہمارے عمل کے اندر اس میں سے شاید کچھ باقی نہیں رہ گیا. ہم دنیا داری میں بہت مصروف ہو گئے ہیں اور نماز پڑھ کے چند سجدے دے کے جلدی جلدی میں نماز ختم کرتے ہیں, درود شریف کی تسبیحاں ختم کر لیں گے, لا الہ الا سبحانک انی کنت من الظالمین کی تسبیحاں ختم کر لیں گے, سب کچھ کر لیں گے, لیکن ہمارے اندر ان کا کوئی وصف ہے ہی نہیں. اس بات کا بہت شدید احساس تب ہوا جب میں نے سروسز ہاسپٹل میں دوبارہ کام کرنا شروع کیا. میں اپنی ریزیڈنسی ہی کر رہی تھی
और मैं मरीज़ों को वहाँ बहुत बुरे हालात में देखती थी। उससे पहले मैंने प्राइवेट सेटअप में काम किया हुआ था, तो बड़े इजी इजी और साफ़ सुथरे पेशेंट्स होते थे, क्लियर कट केसेस होते थे, अद्वियात मुहैया हो जाती थी क्योंकि वहाँ पे पेइंग लोग आते थे, किसी ना किसी तरीके से लोगों की मदद हो जाती थी। लेकिन जब गवर्नमेंट सेटअप में आए तो देखा कि यहाँ पर जितनी मजबूरी और जितनी लाचारी यहाँ पर है, मैंने कमी कहीं देखी थी। और मुझे समझ नहीं आ रही थी कि लोग इतने बीमार होते हैं, लोग इतने बीमार कैसे हो गए, ये कैसे हो गया कि ये इतने बीमार हो गए और ऐसी ऐसी बीमारियाँ लग गई कि रिश्तेदार एक मरीज से घिन खाने लग गए, दूर होना शुरू हो गए, खिदमत का उनसे नज़र नहीं आता था। समझ नहीं आ रही थी कि ये सब क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है। और उसके बाद जब मेरे पेशेंट्स को वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ती तो हम वेंटिलेटर के लिए कॉल्स भेजते आईसीयूज में, और कहा जाता कि नो वेंट अवेलेबल। ऐसे लगता था कि वेंटिलेटर ही सांस देने वाली एक चीज़ है इस दुनिया में, तो अल्लाह का एहसास भी कहीं ख़त्म हो गया था। क्योंकि हम मरीज़ को यही कन्विंस करने लगे हुए थे कि जब तक वेंटिलेटर नहीं मिलेगा मरीज़ नहीं बचेगा, और साथ ही ये कहते हैं अल्लाह पे भरोसा करें, अल्लाह पे भरोसा करें। हम ये सारी बातें कहते हैं लेकिन हम उसको मीन नहीं करते हैं। हम यही बातें कहते हैं जैसे अल्लाह की मर्ज़ी होगी, लेकिन हमारे अमल के अंदर ऐसी कोई बात नज़र आती ही नहीं है। उस वक़्त इस अंधेरे में सूरह रहमान से इलाज का पैगाम मुझे मिला, और मैं ये सोचने पे मजबूर हो गई कि बचपन से ये तो सुनते आए हैं कुरान छपाए कुरान छपाए कुरान छपाए, लोग पढ़ भी रहे हैं, तस्बीहां भी कर रहे हैं, कुरान में अल्लाह ताला ने भी इतनी दफ़ा कह दिया है। इस सेंटेंस के आगे जो चीज़ समझाने वाली बात थी वो थी शिफा मिन जानिब अल्लाह है, कुरान मिन जानिब अल्लाह है। ये आगे समझाने वाली बात ये थी कि कुरान पढ़ तो सभी रहे हैं, अपने मुंह से अदायगी सब कर रहे हैं, कोई तलफ़ ठीक करता फिर रहा है, कोई लहन ठीक कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, लेकिन शिफा नहीं मिल रही है। वो अल्लाह जिसने हमारी सांसें लिखी हुई हैं, और ये गिनती की सांसें हैं, एक सांस ना कम ना ज़्यादा, हम उसकी बजाय वेंटिलेटर पे इन्हिसार करते हैं, लेकिन अल्लाह पे भरोसा नहीं करते हैं, अल्लाह को रहमान नहीं मानते हैं। तो कहने में और करने में काफ़ी डिफरेंस है। हम मरीज़ों को अपने सामने मरते हुए देखते हैं और उनसे सिर्फ एक बात कहते हैं, पहली बात पे ही वो स्टंप हो जाते हैं जब उन्हें मने ये कहते हैं कि सबको माफ़ कर दो, सबको माफ़ कर दो, सबको माफ़ कर दो, दुआ दो माफ़ कर दो, तो वो नहीं मानते। इतनी तकलीफ़ में भी ये कहते हैं मैं दुरूद शरीफ पढ़ लूँ, अच्छी बात है, पढ़ना चाहिए, बहुत ज़्यादा पढ़ना चाहिए, लेकिन मुनाफ़िकत में और मसलहत में भी बाल बराबर फ़र्क है। हम दिल में लोगों के लिए बुग़्ज़, कीना, हसद, गुस्सा, अपने बारे में एक फॉल्स इम्प्रेशन कि हम मज़लूम हैं या हम बहुत अच्छे हैं और लोग इतने अच्छे नहीं हैं और लोग तो हमारे साथ जुल्म करते हैं। दूसरी बात, चलो मरते क्या ना करते, माफ़ करने पे तैयार हो ही जाएं, एहसान अल्लाह पे कर ही देते हैं, तो उसके बाद अगला स्टेप होता है जब हम उन्हें कहते हैं अपनी गलती गुनाहों समेत अल्लाह के आगे पेश हो जाएं, आप जैसे भी हैं, तो उस पर भी लोग जो होते हैं वो कहते हैं हमने कभी किसी का दिल नहीं दुखाया, हमने किसी के बारे में बुरा सोचा ही नहीं। तो किसी शायर ने बड़ी अच्छी बात की थी जिसका मफहूम ये है कि मेरे इर्द गिर्द तो मुझे सारे फरिश्ते नज़र आते हैं। तो हम उस वक़्त साथ ही अपना गरीबान पकड़ने से पहले हम दूसरों को पकड़ लेते हैं और अपनी एक फॉल्स प्राइड और फॉल्स ईगो में फंस जाते हैं, और फिर वही हमने सारी बातें अल्लाह ताला से रटी रटाई बातें रटा रटाया दुरूद शरीफ वो पेश तो कर देते हैं, लेकिन ना कोई अदा होती है हमारी, ना हमारे अंदर वो तड़प होती है, ना हमें बात की समझ आ रही है क्या कुरान को वजीफ़ा बनाने के लिए उतारा गया था या इसको समझने के लिए उतारा गया था।
कैरन आर्मस्ट्रॉन्ग अपनी एक किताब में लिखती हैं, किताब का नाम भी मोहम्मद है, और उसमें वो स्टार्ट ही इस तरह करती हैं, द एनिमी। हम आपस में बैठे हुए एक दूसरे के, हम तो बड़े आराम से बात कर लेते हैं, जो लोग सोचने और तदब्बर करने वाले हैं वो सोचते हैं कि मोहम्मद क्या है और कौन है और उसने ऐसा क्या किया। तो ये बातें तो बहुत पुरानी हैं जिनको आप गुस्ताखी कहते हैं, ये तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से हो रही है और उसके बाद भी। तो कैरन आर्मस्ट्रॉन्ग ये लिखती हैं कुरान के बारे में, ये लिखती हैं उससे पहले तमहीद मांगते हुए कहती हैं कि यहूदी अपनी किताब को पढ़ने के लिए नहीं खोलते, समझने के लिए खोलते हैं। उन लोगों के मज़हब में ये बात बुरी समझी जाती है कि आप उसको सिर्फ पढ़ते हैं और उसको समझते नहीं हैं। क्या ये मुसलमानों का शेवा नहीं होना चाहिए था कि हम उस किताब को समझते? फिर लोग ये कहते हैं कि हमें प्रूफ करके बताओ कि यही ठीक किताब है या जो आप बात कर रहे हैं वही ठीक बात है। उसमें वो ये बात लिखती है फिर बाद में कि इस किताब को अल्लाह ताला ने इसलिए नहीं उतारा कि आप मानते हैं या नहीं मानते, इसलिए उतारा है ताकि आप इस पर अमल कर सकें और इस पर समझ सकें। रिसर्च करने वाले इस पर रिसर्च करके इलाज दरियाफ्त कर रहे हैं, हम भी तरीका इलाज बताते हैं, सूरह रहमान सुने, 7 दिन सुने, दिल साफ़ करके सुने, सबको माफ़ करके सुने, अल्लाह के आगे अपनी गलती गुनाहों समेत पेश हो जाए। हैरत अंगेज़ रिजल्ट्स देखें। अल्लाह की तरफ से मेरी ड्यूटी हमेशा रेजिडेंसी में किसी ख़ास मौके पर लग जाती थी, 9वीं 10वीं मुहर्रम होती थी, ईद की ड्यूटी होती थी, शबे बरात होती थी, शबे मेराज होती थी या कुछ इस तरह होता था, और उस हाल में मरीज़ इतने ज़्यादा और इतने सिक पेशेंट्स आ जाते थे, उनके घर वाले प्रॉपर्ली बहुत बिजी होते थे और इतने जो सीरियस पेशेंट्स होते हैं उनको कोई अपने पास रखना नहीं चाह रहा होता, तो कहते हैं कि शायद हस्पताल ले जाएं, डॉक्टर ख्याल रख लेंगे, हम आते जाते रहेंगे कुछ लोग। एक ऐसी रात भी आई कि मैं अकेली थी ड्यूटी पे, मेरे साथ 4 बिल्कुल नए डॉक्टर्स थी और वो पहले ही 24 घंटे की ड्यूटी कर चुकी थी, मेरे साथ उनकी मज़ीद आगे 12 घंटे की ड्यूटी लगी हुई थी, वो बहुत थकी हुई थी। एमरजेंसी के बाद का वक्त था, रात हो गई और मुझे कुछ समझ ना आया उस वक्त कि मैं इतने सारे सिक पेशेंट्स को कैसे संभालूं। मैंने बस एक काम किया, सबके फ़ोन्स के ऊपर मैंने सूरह रहमान डाली। मेरा ख्याल है 10 मरीज़ थे और 10 पेशेंट्स को वेंट की ज़रूरत थी और यहाँ मेरी बस हो चुकी थी क्योंकि और ना मुझे समझ आ रही थी आगे क्या किया जाए, कौन सी दवाई दूँ, अब क्या करें क्या ना करें, उनके मोबाइल्स पे मैंने डाला और चला दिया, उनको कहें सुनते रहें इसको, बस सुनते रहे। वो कुछ जिनमें थोड़ी हिम्मत थी उन्होंने कहा हमारा वजू नहीं है, मैंने कहा बस सुन लो, कुछ नहीं होता, ये ड्रिप भी लग रही है ना, इलाज हो रहा है आपका, आप बस उसको सुने आँखें बंद करके। फजर के वक्त सारे मरीज़ बिल्कुल ठीक ठाक थे, मैंने कहा चलो अब मैं सो जाती हूँ जाके, मैं सोने चली गई और अल्लाह फिर भी नहीं सोया। और जब राउंड का वक्त आया वो गुजर गया, मुझे पता ही नहीं चला कि राउंड हो चुका हुआ है। मैं खैर जब सो के उठी मैं और मैं बाहर आई तो मैंने देखा वो सारे मरीज़ तो खा पी रहे हैं, कोई डायबिटिक पेशेंट है, कीटोएसिडोसिस का पेशेंट है, एम्पुटेशन हुई भी है, ब्लड नहीं मिल रहा था बहुत सारे पेशेंट्स का, उनकी हीमोग्लोबिन बहुत लो थी, सांस नहीं आ रहा था, किसी का कुछ मसला, किसी का कुछ मसला। मरीज़ों को तो नहीं पता उनको किस स्टेट में से वापस आए, ये तो मुझे पता था कि उन 10 मरीज़ों के साथ हमने किया क्या। उनमें से एक हाउस ऑफिसर जो बच्ची थी वो अल्लाह को नहीं मानती थी, वो किसी अल्लाह को नहीं मानती थी, वो साइंस को मानती थी। वो कहती थी जो करना होता है हमने सबब से करना होता है और ख़ुद से हमने उसका वो करना है, और वो ज़िंदगी में कहीं इस मकाम पे पहुंच गई थी कुछ लोगों के एक्सपीरियंसेस की वजह से, कुछ उसको मज़हबी लोग ऐसे मिल गए थे कि उनके तरीक़ों से उसको ऐसे लगा कि अल्लाह नहीं है, अल्लाह हो ही नहीं सकता कि हो, अगर ये जो दीन के ठेकेदार बन रहे हैं वो ऐसे कर रहे हैं
फिर अल्लाह नहीं होगा, क्योंकि इनको भी डर कोई नहीं है वैसे किसी का। जब उसने ये सारा कुछ देखा, उसने मेरा काफ़ी मजाक उड़ाया कि मैडम ऐसे ठीक नहीं होते पेशेंट्स। मैंने कहा अच्छा यार कोई बात नहीं, नहीं होते तो ना सही, मैंने तो अपनी कोशिश करनी है। और जब उसने ये सारा कुछ देखा तो वो भी सोचने पे मजबूर हो गई। उसने कहा सुना तो बहुत था, आज पहली दफ़ा देखा। इस वक्त हमें ये एहसास होता है जब हम इतने लोगों को परेशान देखते हैं, बीमार देखते हैं, कि हम अपने फोकस से हट गए हैं। और हमारा फोकस वो है जिसकी तरफ अल्लाह ताला ने हमारा फोकस किया, जिनके लिए ये महफिल सजाई है हमने, हमारा फोकस असल में वो है। जो तरीके उन्होंने हमें सिखाए हैं वही सही तरीका है, उसी से ही हमें शफा मिलेगी। जैसे उन्होंने कहा है वैसे करने से शफा मिलेगी, उनके तरीक़ों पर चलने से शफा मिलेगी। उनकी ज़िंदगी का एक एक पहलू हमारे लिए उस्ताद है। हम छोटे, वो छोटे थे तो वो क्या करते थे, वो बड़े हुए तो क्या किया, नबूवत के बाद उन्होंने कैसा रवैया इख्तियार किया, कब किस वक़्त किस किस्म का उन्होंने लोगों के साथ बर्ताव किया, ये सारी चीज़ें जब तक हम फॉलो नहीं करेंगे हमें अपने फोकस की समझ नहीं आएगी। हमने अपना ध्यान उनकी तरफ रखना है, उनके वस्फ को अपनाना है। मुसलमानों पे इश्क फ़र्ज है। ये भी बिगाड़ के हमें हमारे सामने पेश कर दिया गया है, जैसे मर्जी समझ लें। मैं तो इसको कोई प्रोपेगेंडा या कुछ नहीं कहूँगी, मैं कहूँगी हमारी अपने दिलों की कमज़ोरी थी जो हम नहीं समझ सके इस बात को, और हम डी ट्रैक हो गए। हमने इश्क को नहीं समझा कि इश्क होता क्या है। तो कुरान के मफहूम खुल रहे हैं, आज भी लोगों पे खुल रहे हैं। ये क़यामत तक रहने वाली किताब है, आपके दिलों पे उतारी हुई किताब है, आपने इसको खुद ही समझना है। और उसके लिए गाइड हमने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रखना है। कसीदा की बात हो रही थी फालिज के हिसाब से, तो इसका भी एक्सपीरियंस करके देखा कि जिन लोगों को फालिज का अटैक होता था या उनको दिमागी कोई ऐसी बीमारी होती थी, उनको हम कहते थे कि अपनी आंखें बंद करके अपना ध्यान सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ करके, उनकी महफिल में हाज़िरी देके इसको सुने, पेश हो जाएं, उनके आगे पेश हो जाएं। कुरान भरा पड़ा है अल्लाह ताला की उस गाइडेंस से जिसमें वो हमें ये कहते हैं कि हम गाइडेंस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लें। जिस मसले का हमें समझ नहीं आ रही हम उनकी तरफ रुख करके उनसे गाइडेंस लें, अब वो मिल जाती है। क्या उनको देखना ज़रूरी है? तो बुजैर तो देखा करता था। क्या उनकी आवाज़ आना ज़रूरी है? वो सुनता भी था। तो ज़रूरी क्या है? हमें कहीं से उनका पैगाम हम तक पहुंच जाता है, कोई ना कोई हमें उनका पैगाम आके दे देता है कैसे कर लें। जैसे मैं इतनी मुश्किल में फंसी हुई थी और कुरान शफा है का मतलब ये भी समझ रही थी कि इस बात का मतलब ही क्या है आखिर, तो मेरे तक जवाब आ गया शफा मिल जाने वाला है, ऐसे शफा मिलनी है, ऐसे करके देख लें। और अल्लाह का शुक्र है आज तक मैं कभी इससे मायूस नहीं हूँ, कभी नहीं देखा कि इससे कुछ मुख्तलिफ हो। इसकी सारी थेरेपी की बेसलाइन ही अपना दिल साफ़ करना है, अपने दिल से वो तमाम 360 बुत ख़त्म करने हैं जो किसी ज़माने में काबा के इर्द गिर्द दुआ करते थे, जिसको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तोड़ा था। उन तमाम बुतों को उन्होंने तोड़ा था। हमने अपने काबे, अपने दिल के आगे से सारे बुत हटाने हैं ताकि हमें वो रास्ता नज़र आ सके जो उनका रास्ता था। जब तक हम अपने ऊपर से हसद, कीना, बोगस, लालच, ये मटीरियलिज्म, इन सारी बातों का सारे पर्दे नहीं हटाएंगे और तौजीहात नहीं पेश करेंगे, इसलिए नहीं किया क्योंकि फलाने को टाइम देना था, इसलिए नहीं किया क्योंकि इसके ये नहीं हो सका, ये खिदमत इसलिए नहीं की क्योंकि घर जाना था, मेरी ड्यूटी का टाइम ऑफ हो गया था, तो इश्क नहीं हो सकेगा, उनसे इश्क नहीं हो सकेगा, उसके लिए सर्टन लेवल आपको पागलपने का चाहिए होता है।
आपको सब कुछ अपना ख़त्म करना पड़ता है, अपने आप को साइड पे रख देना होता है, उनके पैगाम पे, उनकी बताए हुए रास्ते पे, उनके सिराते मुस्तकीम पे चलने के लिए हमें इन सारी चीज़ों की ज़रूरत है, उनके वस्फ अपनाने की ज़रूरत है। सिर्फ मुंह से अदायगी काफ़ी नहीं है, ये बहुत ज़रूरी है कि हमारे किरदार का हिस्सा हो। लोगों से हम इतना प्यार करें या उनको अपने किरदार से इतना मुतासर करें कि वो ये मानने पे मजबूर हो जाएं कि वाकई ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे रसूल हैं। समझ आना चाहिए हमारे तरीक़ों से कि वो आप में से हर चलता बंदा ऐसा चले, ऐसा बोले, ऐसा कहे, ऐसा करे कि लगे हाँ जी ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती है, इसका तरीका वैसा है, या आपके किरदार से इतना मुतासर हो कि वो ये ढूंढे आपका टीचर कौन है, आखिर आपको ये बातें किसने बताई हैं, आपको ये बातें किसने सिखाई हैं, ये पूछने पे लोगों को मजबूर होना चाहिए, उनको पता चलना चाहिए। आप नहीं बताएंगे तो और किसने बताना है, और किस तरह से हम ये पैगाम आगे तक पहुंचा सकते हैं। तो उनका वस्फ अपनाना ज़रूरी है। मैं इससे ज़्यादा मज़ीद और कुछ नहीं कहूँगी। आप सब पे भी सलामती हो। अल्लाह।